हे गाइस, तो आ गए एक और न्यू प्रैंक लेके। तो भाई आज की प्रैंक क्या बताऊँ, आज की प्रैंक भी हटके बनाई है। तो जाओ यार प्रैंक देखो, और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब, और डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, इंस्टाग्राम पे जाके फॉलो कर लो, उस पर भी अच्छी अच्छी रील्स पोस्ट करता हूँ, वो भी प्रैंक वाली। तो चलो मिलते हैं सीधा वीडियो पे। हाँ इधर पे नहीं, ये सुनसान रोड है नहीं, क्या अपने इधर से जाता है। हाँ मैं भटक गया, 2 मिनट, 2 लड़के दिख रहे हैं मेरे को, उनसे पूछता हूँ। भाई सुनना, अपना मॉडल कॉलेज कैसे जाओ रे? नहीं अपना इधर है सर्कल के इधर। हाँ 2 मिनट, अपना विक्टोरिया स्टेशन कैसे जाओ अंकल? सीधा जाओ, रात मार के निकल। रोड है पूरा, उधर ही बैठा हूँ। हाँ आ रहा हूँ, एड्रेस नहीं मिल रहा है मेरे को, एड्रेस मेन एड्रेस नहीं मिल रहा है। 2 मिनट, इधर एक लड़का दिखा उसे। भाई साकेत कॉलेज कैसे जाऊँ? साकेत कॉलेज कौन सा वाला? नया वाला जो नहीं, इधर इधर है अपना गैस कंपनी में। साकेत किधर से? यहाँ से ऐसा राइट मार। मेरे को मालूम नहीं है, मैं 2 मिनट पूछता हूँ एक अंकल को। अंकल साकेत कॉलेज कैसे जाऊँ इधर से? साकेत कॉलेज। साकेत कॉलेज? हाँ मैं तो नया आया, उनको पूछो ना इधर से। अच्छा उनको ऐसा सीधा निकल जाओगे मैं? चलेगा। हाँ भाई थैंक यू। क्या हो गया? क्या लगा? क्या लगा? हाथ में क्या मेरे हाथ में? क्या मेरे हाथ में ये क्या हो गया? साफ करके दे, वो ये क्या साफ बोल करके रहे दे। हैं? अरे पर मैंने लगाया ये नहीं साफ भाई। है, तेरे हाथ से लगा है। अरे मेरे हाथ से लगा मतलब मैं तो हाथ मिलाया तेरे से, दोस्ती किया मैं हाथ मिलाया। दोस्ती तूने मेरे को रास्ता दिखाया, इसके लिए मैं तुझसे हाथ मिला। क्या साफ करके दे? अपने साफ कपड़े करके में दे वो। पोंछना, अरे। अपने कपड़े में पोंछना। चल रहा है, चल निकल। हाँ फिर वहाँ से लेफ्ट मार लेना, आ जाएगा। ठीक है भाई, चल थैंक यू। हाँ हाँ क्या हो गया बोलना? 2 मिनट। हाँ 2 मिनट। हाँ क्या है? अभी तुम छीके, वो हाथ पे लगा है मेरे। मैंने थोड़ी ना छीका भाई, वो तो हाथ। क्या समझा मेरे को? क्या हो गया भाई? भड़क मैं रहा? देखा, मेरे हाथ आँख से देखा तू मैंने। भड़क रहा है के लिए तू इतना? लेकिन मैंने आँख से देखा तो भड़क रहा है के लिए। मेरे हाथ पे का के लिए लगाया तूने? क्या लगाया मैंने? क्या है? नाक का मैंने लगाया? छी ओ भड़क रहा है के लिए तू जानते मेरे को? जानता नहीं तेरे को? क्या हो गया? गजब बेइज्जती है। साफ करके दे मेरे को। क्या साफ करके दे? करना दिखा कपड़े में तेरे पोंछना हाथ, तेरे मेरे हाथ में नहीं है क्या? मेरे हाथ में किधर है? कुछ ये देख, ये देख तेरे हाथ क्या में है? दिख रहा नहीं? देख मेरे अरे को। तो रहने देना तू, ये फंस गया सी है। अपने तूने हाथ मिलाया तभी लगा कपड़े में मेरे को। पोंछना फिर तेरे। चल चल। ठीक है थैंक यू। हाँ मेरा भाई। क्या लगाया? ए क्या हो गया? क्या लगाया मैंने? कुछ लगाया थोड़ी ना।